अस्सलाम वालेकुम गाइस, क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है, उम्मीद करता हूँ सारे ठीक होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि जी डॉक्टर फ़याज़ मुनव्वर आलम एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। आज की हमारी रेमेडी जी ऐसी रेमेडी है जो कि उन लोगों के लिए ख़ास है जिनको खांसी जान ही नहीं छोड़ती। और खांसी पैदा होने के असबाब, चाहे वो बलगमी हो, चाहे वो खुश्क खांसी हो, उसके लिए बहुत अहम होने वाली है। जैसे कि बुज़ुर्गों को खांसी हो जाती है, बच्चों को खांसी हो जाती है, और जवान लड़कों को भी खांसी हो जाती है। और ख़ास तौर पे ये दवाई काम वहाँ करती है जहाँ बोतल पीने के बाद या ठंडे मशरूबात इस्तेमाल करने के बाद आप लोगों को बलगमी खांसी या खुश्क खांसी शुरू हो जाती है। तो हमारी दवाई नोट करने से पहले हमारे अकाउंट को फॉलो करें, लाइक करें और सेव भी कर लें ताकि किसी के काम आ सके। और जी होम्योपैथी की दवाई है जी मेंथा पिपराटा, 30 में लेनी है। अगर बुज़ुर्ग है तो वो 10 कतरे सुबह दोपहर शाम 3 टाइम लें, 2 घूंट पानी में डाल के। जवान है तो जी वो 10 कतरे सुबह 10 कतरे शाम ले सकते हैं। और अगर बच्चा है तो उसको दिन में सिर्फ एक दफ़ा ही 5 कतरे पिलाएं। कुछ रोज़ पिलाने से इंशाअल्लाह ताला ये खांसी जैसी मूज़ी बीमारी से आपका मुकम्मल ख़ात्मा हो जाएगा। शुक्रिया।